Hello dear children, this video is for you all for the question answers of poem Where the Mind is Without Fear. It is written by Rabindranath Tagore. In this video, I will be telling you summary as well as all the question answers of your poem that is from New Stepping Stone book for class 7. And this is the second part of your video. In the first part, I have already given you explanation of this poem. So let's begin now. What is the summary of this poem? And the summary of the poem is given there already. So you can pick this one from there. Now let's come to the question answers. Question first is given there. Read the lines and answer the questions. Some lines are given from the poem, like where the mind is without fear. These lines are given from the poem. On the basis of these lines, some questions are given to you. The very first question is, what do the expression mind is without fear and head is held high means? ये जो आपको expression दिया हुआ है, mind is without fear and head is held high, इसका meaning क्या है? The poet says, poet कहता है, that the no countryman should live in fear, कि उनके कंट्री में रहने वाले किसी भी लोगों को क्या नहीं करना चाहिए, should not live in fear, उनको डर से नहीं रहना चाहिए, उनको डर के नहीं जीना चाहिए. They should live fear, they should live, उनको कैसे रहना चाहिए, they should live fear free, उनको fear free रहना चाहिए all the time. They should hold their head up, उनको अपना सर ऊपर उठा के जीना चाहिए, सर उठा के जीना चाहिए, fearlessly जीना चाहिए, and have confidence in themselves, और उनके अंदर confidence भी होना चाहिए. Next question B, what is the impact, क्या प्रभाव पड़ेगा, when the knowledge is not free, अगर knowledge आपको, अगर ज्ञान आपको free में ना मिले, आपको appropriately ना मिले, तो इसका क्या असर पड़ेगा आपकी country के ऊपर, when knowledge is not free, अगर knowledge free नहीं है, people who are poor, वो लोग जो कि गरीब हैं, will not get right education, उनको सही मायने में education नहीं मिल पाएगी, and will become a thief, या तो फिर वो thief बनेंगे, चोर बनेंगे, या फिर वो कोई छोटा मोटा काम करेंगे, जैसे labor बन जाएंगे, या फिर worker बनेंगे, and will decrease economy of India, और India की economy इससे बहुत down होगी, अगर country में रहने वाले लोग ही अच्छी designation पे नहीं होंगे, तो उनका क्या होगा, वो सारी चीजें हमारी economy को affect करेंगे. Next question, first C, what breaks the world into fragments? क्या चीज है जो कि हमारे वर्ल्ड को, इस पूरी दुनिया को फ्रेगमेंट्स में, टुकड़ों में बांट रही है, वो कौन सी चीजें हैं? आपको पता है, द वर्ल्ड इज ब्रोकन इनटू फ्रेगमेंट्स, ये जो हमारी दुनिया है, ये जो हमारा संसार है, वो सारा फ्रेगमेंट्स में, टुकड़ों में टूट जाता है, बाय द नैरो डोमेस्टिक वॉल्स, वो नैरो डोमेस्टिक वॉल्स की वजह से, जैसे कि कास्ट सिस्टम, कि हम ऊंच नीच का भेदभाव करते हैं, सोशल क्लासेस, हम सोचते कि ये ऊंच जाति से है, ये नीच जात से है, रिलीजन की वजह से, धर्म की वजह से, कलर की, ये काला है, ये गोरा है, क्रीड की हम सोचते हैं कि हमारी जो नैरो थिंकिंग है उसको लेकर के जो हमारा रेशियो होता है कि नहीं ये बॉय है ये गर्ल है एंड सो ऑन, और इसी तरह की जो नैरो थिंकिंग होती है इन्हीं को हम बोलते हैं नैरो डोमेस्टिक वॉल्स, कि ये वो दीवारें हैं जो हमें लोगों से अलग करती हैं, जबकि हम सब लोगों को एक ही समझना चाहिए. Next question, second, read the lines and answer. These lines are given to you and on the basis of these lines, you have to give the answer of these questions. The very first is, what does the line? ये जो line है, where words come out from the depth of the truth. ये जो line है, कि जहां से word जो है, वो गहराई से निकल कर आते, इसका meaning क्या है कहने का? The poet wants his countryman. जो poet है, वो चाहता है कि उसके देश के लोग truthful हों, सच बोले, sincere बने, they should not tell lie, वो झूठ नहीं बोलना चाहिए उनको, और उनको जो है, वो ही करना चाहिए जो वो feel करते हैं, उनको वो ही बोलना चाहिए जो कि वो फील करते हैं. नेक्स्ट क्वेश्चन बी, व्हाई हैज द पोएट यूज्ड द वर्ड टायरलेस? जो पोएट है उसने टायरलेस वर्ड
को क्यों डिस्क्राइब किया है स्टाइविंग बोलते हुए, क्यों यूज किया है? द पोइट हैज यूज द वर्ड टायरलेस, पोइट ने ये जो वर्ड टायरलेस यूज किया है क्या डिस्क्राइब करते हुए, स्ट्राइविंग बोलते हुए, क्यों? क्योंकि वो एनकरेज करना चाहता है अपने कंट्री मैन को टू लीव विदाउट लेजीनेस, की वो किसी भी लेजीनेस से, किसी भी लापरवाही से, किसी भी सुस्ती से वो ना रहे, वो सुस्त ना रहे, वो बल्कि बहुत एक्टिव हो, एंड स्ट्रगल हार्ड, और स्ट्रगल करते रहे constantly, continuously to achieve perfection, जब तक कि वो perfect नहीं हो जाए, in whatever they choose to do, जो भी उन्होंने सोचा है कि अपने country के लिए उन्होंने करना है, अपने देश को आजाद रखना है, उन चीजों के लिए जो भी करने के लिए उन्होंने सोचा है, उन चीजों की perfection को लेके आने के लिए उनको hard जो है वो struggle करना पड़ेगा और laziness को छोड़ना पड़ेगा. What has the poet compared reason? पोइट ने जो वो रीजन को किस वर्ड से कंपेयर किया है और डेड हैबिट को किस वर्ड से कंपेयर किया है? सो जो पोइट ने रीजन को कंपेयर किया है क्लियर स्ट्रीम से और डेड हैबिट को कंपेयर किया है ड्राई डेजर्ट से, जो कि सूखा मरुस्थल होता है. नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्ड, रीड द लाइंस एंड आंसर दिस क्वेश्चन ऑन द बेसिस ऑफ दिस. नाउ वन क्वेश्चन इज गिवन दैट हुम डज द पोइट एड्रेस एज दी एंड माई फादर. इस पोयम में पोइट ने द और माई फादर किसको बोला? यहाँ पर उसने ऑब्वियसली ये गॉड को बोला है. अकॉर्डिंग टू द पोइट व्हाट मस्ट बी डन फॉर अचीविंग, अकॉर्डिंग टू द पोइट, पोइट के हिसाब से हमें क्या करना चाहिए, जो कि एवर वाइडनिंग थॉट एंड एक्शन, जो कि हमेशा के लिए लंबे टाइम तक हमारा थॉट भी बना रहे और हमारा एक्शन भी होता रहे, तो उसके लिए हमें क्या करना चाहिए? इट मींस क्या है? वी शुड नॉट बी नैरो माइंडेड, कि हमारी जो सोच है वो छोटी नहीं होनी चाहिए. वी शुड हैव अ ब्रॉड हार्ट, हमारा दिल बहुत बड़ा होना चाहिए और ब्रॉड माइंड होना चाहिए, बड़ा माइंड होना चाहिए और बड़ा हमारा मन होना चाहिए. डिस्क्राइब द पोइट्स वर्जन ऑफ हेवन ऑफ फ्रीडम, वर्जन ऑफ हेवन ऑफ फ्रीडम को कैसे डिस्क्राइब किया पोइट ने यहाँ पे? बाय हेवन ऑफ फ्रीडम, जो पोइट है उसके कहने का मतलब है कि इंडिया का सोशल कल्चर, इंडिया का जो सोशल है, कल्चर है, साइकोलॉजिकल इंडिपेंडेंस और यूनिटी है, मतलब कहने का कि जो इंडिया है उसको सोशल, कल्चरल, साइकोलॉजिकल और इंडिपेंडेंट, जो साइकोलॉजिकल मतलब जो हम अपनी सोच से खुद सोच सके और हम यूनिटी बनाए रख सके, ऐसी हमारी सोच होनी चाहिए. Next is there, B part first question, bring out the significance of the title of the poem. बेटे title of the poem क्या है आपका? Where the mind is without fear. ये first line आपका title है, तो इसकी importance क्या है? ये title है, इसकी importance क्या है? It refers to a place, ये उस जगह के बारे में बताता है, where people would be fearless, जहां पर के लोग बिना किसी डर के रहते हैं और टैगोर जो वो गॉड से प्रे भी करते हैं कि उनकी कंट्री को ऊपर उठा कर रखे, मतलब उनकी कंट्री को और ऊपर उठाए. सच अ प्लेस वेयर पीपल वुड नॉट ओनली बी फियरलेस, ऐसा ऐसी जगह बनाना चाहता है वो अपने देश को इंडिया को वो ऐसा बनाना चाहता है कि जिसमें ना केवल वो फियरलेसली रहे बल्कि वो नॉलेजेबल भी हो, मतलब इंडिया के जो लोग हैं फियरलेस भी हो, नॉलेजेबल भी हो, हार्ड वर्किंग भी हो और वो सच भी बोले, वो ट्रूथफुल भी हो. सेकेंड क्वेश्चन, अकॉर्डिंग टू द पॉइंट हाउ शुड नॉलेज बी, पोइट के अकॉर्डिंग नॉलेज कैसी होनी चाहिए? अकॉर्डिंग टू द पोइट नॉलेज शुड बी फ्री, उन्होंने कहा कि नॉलेज फ्री होनी चाहिए, जिसका मतलब है एवरी पर्सन शुड हैव नॉलेज, कि हर किसी को अच्छी नॉलेज होनी चाहिए अबाउट वर्ल्डली मैटर्स, कि हमारे विश्व में, हमारे संसार में, पूरे वर्ल्ड में क्या हो रहा है, क्या क्या हैपनिंग्स हो रही है, उन सारी चीजों के बारे में सबको जानने का हक है और सबको जो वो फ्री में एजुकेशन मिलनी चाहिए. नॉलेज कीप्स पीपल यूनाइटेड, जो नॉलेज है, ज्ञान है, वो लोगों को यूनाइटेड करके मतलब जोड़कर रखता है, ना कि उनको डिवाइड करके रखता है ऑन द बेसिस ऑफ कास्ट, कास्ट के बेस पर कि ये ऊंच जात से है, ये नीच जात से है, तो ऐसे उसको डिवाइड नहीं करता. अगर हमारे पास अच्छी नॉलेज है तो हम इन चीजों पर बिलीव फिर नहीं करते हैं. व्हाट काइंड ऑफ डोमेस्टिक वॉल्स, भी पोएम के अंदर आपको बोला तो गया है कि डोमेस्टिक वॉल्स कौन कौन सी हैं, तो वो कौन सी है यहाँ पर? द पॉइंट इज टॉकिंग अबाउट द बैरियर्स ऑफ क्लास, वो सारी रुकावटें जैसे कि क्लास, कि भाई ये हाई क्लास से है, ये मतलब लोअर क्लास से है, ऊंच जात से, नीच जात से, कास्टिज्म जो हमारा होता है, क्रीड, वही हमारी जो सोच है कि ये बॉय है, ये गर्ल है,
ये कलर, ये गोरा है, ये काला है, रिलीजन, ये हिंदू है, ये मुस्लिम है, तो ये जो सारी चीजें वो बैरियर्स की तरह काम करती है, रुकावटों की तरह काम करती हैं। इन्हीं को जो है वो पॉइंट ने डोमेस्टिक वॉल्स बोला है, घरेलू दीवारें। घरेलू दीवारें कौन सी? जो हमारी कंट्री के अंदर अंदर जो हमारी कंट्री को खोखला करती है, वो सारी थिंकिंग दैट डिवाइड पीपल, ये सारी चीजें ना लोगों को डिवाइड करती हैं एक दूसरे से, एक दूसरे से अलग कर देती हैं। जब हम कहते हैं ना कि ये तो काला है, हाय मैं गोरा हूँ, ये तो हिंदू है, हाय मैं मुस्लिम हूँ, तो ये सारी चीजें हमें एक दूसरे से अलग करते हैं, और इनको ही पोएट ने डोमेस्टिक वॉल्स बोला है। ऑल दीज आर बेसलेस, कहते हैं कि ये सारी, इनका कोई आधार ही नहीं है, ये ऐसे बिलीव्स हैं, ऐसे बिलीफ हैं, ऐसी हमारी सोच है जिनका कोई भी बेस नहीं है, और ये किसी भी तरीके से किसी के लिए भी सही नहीं होते। गुड फॉर नथिंग, किसी भी तरीके से किसी के लिए भी सही नहीं होते। एंड द लास्ट क्वेश्चन, अकॉर्डिंग टू द पॉइंट, व्हाट इज डेड हैबिट? डेड हैबिट का मतलब क्या है भाई? इसका मतलब है अ कंट्री विच हैज नॉट लॉस्ट द राइट पाथ, एक ऐसी कंट्री जिसने की अपना सही रास्ता नहीं खोया है, किसकी वजह से? ड्यू टू द ओल्ड ट्रेडिशनल रिचुअल्स, जो हमारे पुराने रीति रिवाज है, घिसे पिटे रीति रिवाजों की वजह से, एंड कस्टम्स, जो वही हमारी रिवाजे हैं, हमारी रीतियां हैं, उनकी वजह से, दैट आर हार्मफुल फॉर द कंट्री, जो कि हमारे देश के लिए हार्मफुल है और जो हमारी सोसाइटी के लिए भी हार्मफुल साबित होते। तो ये था आपके क्वेश्चन आंसर्स, और आपकी इसी बुक के कई चैप्टर ऑलरेडी अपलोड हो चुके हैं, तो आप प्रो लिस्ट में जाकर के उसको देख सकते हैं। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग द वीडियो।